हम लोग पार्ट 5 कहाँ रहेगी चिड़िया पढ़ते हैं। ठीक है, तैयार हो? चलो। आंधी आई जोर शोर से, डाली टूटी है झकोर से, उड़ा घोंसला अंडे फूटे, किससे दुख की बात कहेंगी, अब यह चिड़िया कहाँ रहेंगी, हमने खोला अलमारी को, बुला रहे हैं बेचारी को, पर वो चींची कर आती है, घर में तो वो नहीं रहेंगी, अब यह चिड़िया कहाँ रहेंगी, अब यह चिड़िया कहाँ रहेगी, घर में पेड़ कहाँ से लाए, घर में पेड़ कहाँ से लाए, कैसे यह घोंसला बनाए, कैसे फूटे अंडे जोड़े, किससे दुख की बात कहेंगी, किससे दुख की बात कहेंगी, अब यह चिड़िया कहाँ रहेंगी, अब यह चिड़िया कहाँ